So please quickly let me know whether I'm audible, and also can you able to see the screen? Good afternoon, good afternoon everyone. So quickly keep on joining the session and let me know that if you are able to hear me properly, also you are able to see the PPT on the screen, right? Chaliye. So I guess I'll wait for maybe 1 or 2 minutes more, then I'll start the session. Meanwhile, again, welcome back to the brand new session of UGC NET at the YouTube channel of Gradeup. So I heartily welcome you all, the new students, the old students. As you know, we meet here, we discuss many things, we discuss theory topics, we discuss question papers, last year papers, also we discuss current affairs, which is little, you know, really relevant for your upcoming examination. So as you know, myself Toshipa Shukla, I welcome you back. So please keep on joining, and jitne bhi bache judte ja rahe hain, that's my one humble request. Please, please like the session. Also, please do try sharing the session. Taki all others, the people who are not really able to catch up with the session, maybe, you know, we are really into ourselves these days during the quarantine time. Hum kuch karne mein lage rehte hain. So that's why we are here to bring more content for you people. Right? So ek bar share kar dijiyega session ko jaldi se. Okay, so Nebonita, Sangeeta, Prachi, hello. Good afternoon, guys. Good afternoon, Sangeeta, Harshi, Upasana. I see many of new people also, new learners also joining me these days. That's very nice, because as we always say, we want this family to, you know, grow more and more. Chaliye, so today's session, as you can see, this is basically a session on the current affairs. Current affairs, which I have specifically taken from the last 1 week or so. Right? 1 week or 2 weeks at the max. ये मैंने सिर्फ current affairs last के एक या दो हफ्ते से उठाया है. So this is very important. Specifically, the only thing, the only concepts which might be relevant for your environment subject, or which are related to the current affairs, the current happenings which are going around. So I have taken that. Hope you will enjoy the session. Before that, I start with the session. I'll just, you know, start with the 21-day challenge that I always say. Quick 5 minutes before the session, quick warm up, जो हम बोलते हैं हम शुरू करने से पहले. So I'll start with one positive note. As you know, I'll give you some positivity around. थोड़ा सा positive होना भी ज़रूरी है, हमें बहुत ज़रूरत है. As you might have heard, morning 9 AM Mr. Narendra Modi also urge you to, you know, light up diyas, candles on 5th of April. So all these things are maybe if nothing else, but it is just to make you more positive and just change your perspective towards the current happening around you. Right? हाँ जी, so good afternoon, please जुड़ते जाइएगा, जल्दी जल्दी जुड़ते जाइएगा. So one positive note here is that, as you can see on the slide, life is 10% what happens to you and 90% of how you react to it. That is really, really precisely what goes to in today's context. आज के time में ये बहुत ही fit बैठता है. क्यों बैठता है? क्योंकि आपको पता है, हमारे सबके साथ, we all are facing the same situation, we all are facing the same current scenario of what the COVID-19, and we are here locked down at our respective places, right? So सबके साथ हो रहा है, सबके साथ life वही कर रही है, but what will decide our fate is how we react to it. हम उसको कैसे, हमारी जो प्रतिक्रिया होती है, आपको पता है हिंदी में बोलूँ तो हर एक every action has an opposite, equal and opposite reaction. So how we react to the situation will of course determine our fate in the coming months. And for you guys, आप लोग का exam UGC बिल्कुल लेगा, NTA बिल्कुल conduct करवाएगा. So don't think कि कब होगा, कैसे होगा, of course paper होगा. So जो भी आपके साथ हो रहा है, don't think much about it, just focus on your studies, just bring all the positivity and focus कि आप कैसे उस इन दिनों को कैसे आप बहुत ज़्यादा useful बना सकते हैं,
ठीक है, क्लियर है. सो राहुल चौधरी, आप नए हैं हमारे चैनल पे, वेरी वेलकम टू यू. प्लीज जुड़े रहिएगा. ट्राई मेकिंग द ग्रेडअप फैमिली ग्रो मोर एंड मोर, राइट. सो ऑन दिस पॉजिटिव नोट, वन पॉजिटिव न्यूज ऑल्सो विच आई ट्राई टू शेयर हेयर वंस आई स्टार्ट विद द सेशन. एज यू कैन सी ऑन द बोर्ड, आपको क्या दिख रहा है, एक विंडो दिख रही है, उस पे रेनबो की पिक्चर लगी हुई है, राइट. और उस पे क्या लिखा हुआ है, everything will be okay. So this is the actual phenomena. People, children all across the world, basically in Europe, they are sticking these rainbow pictures on their window just to spread the message of positivity ki sab kuch sahi ho jayega. Theek hai, clear hai? Haan ji. Sure, I will help you in everything. Jo aapke doubts hain, please thoda sa apne doubts ko reserve rakh lijiyega. After we'll complete the session, once the video is over, aap jaake comment section mein jayega, apne doubts wahan pe likhiyega, aapko aur kya chahiye aur aap kya expect kar rahe hain. You can ask us, you can come to us for anything, we will cater you, right. Clear hai. हाँ जी. सो गुड आफ्टरनून. और अब ये जो पॉजिटिविटी मैंने आपको बताई है, ऑन दिस पॉजिटिव नोट वी शुड स्टार्ट विद द सेशन. बिफोर दैट अनदर क्विक रिमाइंडर फ्रॉम द WHO गाइडलाइंस, कैसे आपको अपने हैंड्स को धोना है. यू हैव टू वॉश देम अगेन एंड अगेन, डोंट फॉरगेट इट. अपार्ट फ्रॉम नॉट स्टेपिंग आउट ऑफ योर होम्स, यू हैव टू वॉश योर हैंड्स ऑल्सो. सो दिस इज अ क्विक 12-step प्रोसीजर जो कि फ्रेंड्स आप सबको फॉलो करना है एंड भूलना नहीं है, ठीक है. एनी डाउट. ओके. सो माई नेट इज क्लियर ड्यू. सो शेफाली इज सेइंग ही क्लियर हर नेट बिकॉज ऑफ Gradeup. दैट्स अ वेरी नाइस न्यूज शेफाली. वी आर रियली प्राउड एंड वी शेयर दिस प्राउड फीलिंग विथ यू कि अगर हमने आपको क्लियर करने में थोड़ी सी भी मदद करी है. सो ऑल्सो यू कैन हैव दिस हेल्पलाइन नंबर विथ यू, 239-780-46, इन केस यू नीड एनी काइंड ऑफ असिस्टेंट, योर क्वायरी रेजोल्यूशन, योर डाउट्स, एनी थिंग रिगार्डिंग COVID-19, फॉर एवरीथिंग एल्स रिगार्डिंग टू NTA, Gradeup इज हेयर, राइट. क्लियर है? हाँ जी बिल्कुल. हाथ धोइएगा, जैसे मनीषा ने बिल्कुल मुझे इमोजीज में बता दिया, सैनिटाइजर, हैंड वॉश, ऑल दीज थिंग्स. या ऑफ कोर्स यू हैव टू वॉश योर हैंड्स अगेन एंड अगेन. चलिए. सो विद दिस नोट, ऑन दिस पॉजिटिव नोट, आई विल स्टार्ट विद टुडेज सेशन. जल्दी से, दिस विल बी अ सेशन ऑफ 9 questions, राइट. नो दे आर नॉट 10 questions. आई विल आस्क यू 9 questions based on current affairs, very important current affairs. So please keep on joining the session, please share the session, and with every current affairs I will give you some extra information, the detailed theory information about that particular thing, theek hai. So please do let me know if you're not understanding anything. Mujhe rok dijiyega kuch samajh mein na aaye to, प्लीज आप लोग सेशन को ज्वाइन करके आंसर देना शुरू करेगा. सो ऑल्सो वन थिंग मोर, आई वुड लाइक यू गाइज टू एंटर योर स्कोर, ठीक है. जैसे 9 नंबर हैं, 9 क्वेश्चन में से आपके कितने सही हुए. आफ्टर द वीडियो ऑल्सो डू इन द कॉमेंट, गो इन द कॉमेंट सेक्शन, राइट योर स्कोर. ऑल्सो टेल मी इफ यू हैव लर्न समथिंग न्यू, ठीक है. चलो बाकी के क्वेश्चंस हम बाद में डील करेंगे. मेरा टेलीग्राम का पता, कोई बुक, हम बाद में इसके बारे में डिस्कस करेंगे. अभी प्लीज, अभी हम सिर्फ 9 क्वेश्चन जल्दी, अभी ही रिसेंटली नवरात्रि खत्म हुई है, कल नौमी थी. सो इन 9 क्वेश्चंस को भी हमें प्रॉपरली अच्छे से करके अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं. चलिए जल्दी बताइए, निधि प्रयास प्रोग्राम इनिशिएटेड बाय वॉट. सो निधि प्रयास एक प्रोग्राम है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, ये अभी रिसेंटली न्यूज में था. किसने इसको स्टार्ट किया है, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ रिसर्च, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमिटी, जिसको हम जियाक बोलते हैं. ये किससे रिलेटेड है, हमारा BT कॉटन एंड ऑल दीज, उससे रिलेटेड है. जेनेटिक इंजीनियरिंग से चीजें होती हैं, द कमिटी डील्स विद दैट. सो टेल मी व्हाट शुड बी द करेक्ट आंसर क्विकली गाइज. हाँ जी बिल्कुल, मैं हिंदी में बता रही हूँ. निधि प्रयास एक प्रोग्राम है भारत सरकार के द्वारा जो लॉन्च हुआ है. आपको बताना है कि किसने उसको स्टार्ट किया है, क्या डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ने किया है, डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने किया है, डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ रिसर्च ने किया है, कि जियाक ने किया है. तो जल्दी आंसर बताइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये. निधि स्कीम आपको पता होगा, एक पुरानी स्कीम थी. निधि स्कीम के अंतर, उसी के अंतर्गत ये एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया गया है, निधि प्रयास. ये न्यूज में भी था, मैं बताऊंगी क्यों न्यूज में था ये पिछले हफ्ते. चलिए सो क्विकली गिव मी द आंसर क्विकली.
Okay, so when it was started, I will tell you first. First, give me the answer. Sakshi, कोई बात नहीं, late नहीं है. अभी हमने पहला question ही उठाया है. हाँ जी. So quickly tell me. Okay, I have almost received most of the answers. I'll tell you the answer. The answer for this is not C, जो कि बहुत से बच्चे बोल रहे थे. डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ रिसर्च नहीं है इसका आंसर. इसका आंसर है डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, DST जिसको हम बोलते हैं. ठीक है, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक एज फार एज योर NTA इज यू नो रिलेटेड, बिकॉज ये कहीं ना कहीं रिसर्च में भी आ जाता है. आपका डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी एंड सच स्कीम्स ये आपके रिसर्च को भी डील करते हैं, केटर करते हैं. ऑल्सो इट कुड बी एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन इन योर कॉन्टेक्स्ट ऑफ एनवायरमेंट एंड करंट अफेयर्स. ठीक है, क्लियर है, क्यों है, कोई बात नहीं, बिल्कुल दुखी नहीं होना है अगर आपका गलत है तो. हम यहाँ पे हम आए हैं नया सीखने के लिए. इट इज नॉट रेलिवेंट कि आप गलत कर रहे हैं अनटिल अनलेस आप अटेम्प्ट कर रहे हैं. ठीक है, कीप ऑन ट्राइंग, भले ही गलत दीजिएगा कोई दिक्कत नहीं है. तो डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी हैज लॉन्च्ड अ निधि प्रोग्राम. निधि का फुल फॉर्म क्या है, निधि का फुल फॉर्म क्या है, बिल्कुल मैं आपको क्वेश्चन हिंदी में भी कन्वर्ट करके बता रही हूँ. सो ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको हिंदी ट्रांसलेशन भी दूंगी. सो नेशनल इनिशिएटिव फॉर डेवलपिंग एंड हार्नेसिंग इनोवेशन, निधि का फुल फॉर्म है नेशनल इनिशिएटिव फॉर डेवलपिंग एंड हार्नेसिंग इनोवेशन. ठीक है, विच अंडर विच प्रोग्राम फॉर सेटिंग अप ऑफ इंक्यूबेटर सीड फंडिंग. सीड फंडिंग क्या होती है, जब भी हम कोई नया स्टार्टअप करते हैं हमें एक सीड फंड की जरूरत पड़ती है. डैट इज द इनिशियल जो एक स्टार्टिंग का फंड होता है, पैसे होते हैं हमें कुछ नया लॉन्च करने के लिए, उसको हमें उसमें हमें सीड फंडिंग की जरूरत पड़ती है. ठीक है, सो उसके लिए ये निधि प्रोग्राम लॉन्च हुआ था. किसने किया था, डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी. उसी निधि प्रोग्राम के अंडर ये प्रयास, वॉट इज द फुल फॉर्म ऑफ प्रयास, प्रमोटिंग एंड एक्सिलरेटिंग यंग एंड एस्पायरिंग इनोवेशन एंड स्टार्टअप. सो प्लीज नोट द फुल फॉर्म, प्रयास का फुल फॉर्म क्या है, प्रमोटिंग एंड एक्सिलरेटिंग यंग एंड एस्पायरिंग इनोवेशन एंड स्टार्टअप हैज बीन इनिशिएटेड अंडर द प्रयास. उसमें क्या दिया जाएगा, बेसिकली द मेन कॉन्सेप्ट इज द प्रोविजन ऑफ ग्रांट. जिसको हम हिंदी में बताऊं तो क्या देते हैं, हम पैसे देंगे, नॉट हम ऑफ कोर्स, द गवर्नमेंट. गवर्नमेंट विल गिव अ मैक्सिमम ग्रांट, कितना पैसा देगी, 220 lakh विल बी गिवन टू TBI फॉर एस्टैब्लिशिंग अ प्रयास सेंटर. प्रयास सेंटर इसमें एस्टैब्लिश करेंगे. और क्या, एक और जो उसमें से 100 lakh होंगे वो किसके लिए होंगे, अ प्रयास शाला. जैसे कि आपको पता है शाला का मतलब क्या होता है, एनीथिंग विच वी कैन यूज टू मेक और टू लर्न न्यू थिंग्स. ठीक है, वैसे ही इस प्रयास शाला के लिए और 20 lakh रुपए देंगे ऑपरेशनल कॉस्ट के लिए. ठीक है, सो याद रखिएगा, निधि क्या है, निधि एक स्कीम है DST की, उसके अंदर एक निधि प्रयास करके एक नया स्कीम स्टार्ट हुआ है. हिंदी मीडियम बच्चे वालों के लिए मैं हिंदी में बता रही हूँ. एंड यस, एज शुभम इज सेइंग कि मैम तगड़ी रिसर्च करके आते हो, आई हैव सर्च बेसिकली, ये एक रिसर्च ही है कि जो मुझे लगता है रेलिवेंट है, मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आती हूँ. ठीक है, तो ये क्यों न्यूज में था, क्योंकि एक नया एक इन्वेंशन हुआ है, साइटेक एरॉन क्या है, ये कोविड 19 से लड़ने के लिए जस्ट टू फाइट विद कोविड 19, इट इज काइंड ऑफ अ टेक्नोलॉजी. व्हाट इट विल डू, इट विल किल ऑल द बैक्टीरिया वायरसेस एंड जर्म्स. सो ये किसने इन्वेंट किया है, ये पुणे बेस्ड एक फर्म है, उसको निधि प्रयास के तहत फंडिंग मिली थी. तो उन्होंने कोविड के लिए, for the COVID-19 they have invented this negative ion generator जिसका नाम है साइटेक एरॉन. ठीक है, क्लियर है, हाँ जी. सो ये इम्पॉर्टेंट है क्योंकि कहीं ना कहीं इसमें पहली बात रिसर्च आ जाता है, क्योंकि आपको ये स्कीम के बारे में पता होना चाहिए. ये स्कीम पहली बात इम्पॉर्टेंट किसने लॉन्च की है, इट इज लॉन्च बाय द डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी. क्लियर है गाइज, साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने स्कीम को लॉन्च किया है. उसी स्कीम का सेकेंड सब पार्ट है निधि प्रयास. ठीक है, प्रयास का फुल फॉर्म देख लीजिएगा, प्रयास का फुल फॉर्म क्या है, प्रमोटिंग एंड एक्सेलरेटिंग यंग एंड एस्पायरिंग इनोवेटर्स एंड स्टार्टअप.
ठीक है, क्यों इस क्यों ये न्यूज़ में था, क्योंकि इस पर्टिकुलर निधि प्रयास स्कीम के अंडर COVID-19 को लड़ने के लिए एक नेगेटिव आयन जनरेटर लॉन्च किया गया है, एक तरीके से सैनिटाइजर टाइप है ये, ठीक है, एक जनरेटर है, उसमें क्या उसका नाम क्या है, साइटेक एरॉन, ठीक है। सो वो क्या करेगा, वो किल करेगा बैक्टीरिया वायरस जर्म्स को, और इसको किसने लॉन्च किया है, पुणे बेस्ड एक फर्म ने, ठीक है। एनी डाउट एनीबॉडी क्यों ये न्यूज़ में था, निधि क्या है, निधि प्रयास क्या है, क्योंकि आपको पता है कोविड से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें न्यूज़ में हैं। सो हमें सारी चीज़ें ट्रैक करनी है, कोविड क्या है जानना काफ़ी नहीं है, कोविड का फुल फॉर्म क्या है ये बहुत पुरानी बात हो गई, अब कोविड से रिलेटेड जो भी रिसर्च हो रही है, जो भी चीज़ आ रही है, वी हैव टू कीप अ ट्रैक ऑन इट, ठीक है। क्लियर है गाइज, एक बार बता दीजिएगा, यस मैम क्लियर है, जल्दी से बता दीजिएगा। सो द आंसर फॉर दिस इज बी, डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ठीक है गाइस, क्लियर है, हाँ जी। चलिए विद दिस आई विल मूव टू द सेकेंड क्वेश्चन। सेकेंड क्वेश्चन इज, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट अबाउट अर्थ आर। अर्थ आर बहुत न्यूज में रहता है, अभी अभी रिसेंटली ये न्यूज में था, बिकॉज वी नो वी आर स्टिल, अभी हम अप्रैल में एंटर किए हैं, बट पिछले महीने ये न्यूज में था, अ स्मॉल हिंट। सो वॉट एग्जैक्टली इज दिस अर्थ आर, अर्थ आर क्या होता है, अर्थ आर इज ऑब्जर्व ऑन द लास्ट सैटरडे ऑफ मार्च, पहला ऑप्शन है। क्या अर्थ आर आखिरी शनिवार को मार्च के महीने में मनाया जाता है, इट इज एन एनुअल इवेंट ऑर्गेनाइज बाय द वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, क्या ये एक सालाना इवेंट है, जो एवरी ईयर हर साल एक बार होता है, और किसके द्वारा होता है, ये वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, क्या ये वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के द्वारा मनाया जाता है, और ये कब मनाया जाता है, क्या ये मार्च के आखिरी शनिवार को मनाया जाता है, वेदर इट इज सेलिब्रेटेड और ऑब्जर्व्ड ऑन द लास्ट सैटरडे ऑफ द मार्च, एंड इट इज एन एनुअल इवेंट ऑर्गेनाइज बाय द वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, जल्दी बताइए, ओनली वन बी, ओनली टू, बोथ आर करेक्ट और नीदर ऑफ देम, जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। अर्थ आर बहुत फेमस है, ये आपके इन्वायरमेंट से रिलेटेड है, राइट, एनवायरनमेंट में यू नो पोल्यूशन, एयर पोल्यूशन, ऑल दिस काइंड ऑफ पोल्यूशन आर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, सो अर्थ आवर कुड बी एन इम्पॉर्टेंट स्कीम, जैसे कि आपसे पेरिस क्लाइमेट चेंज पूछ सकते हैं, क्योटो प्रोटोकॉल पूछ सकते हैं, वैसे ये भी एक इनिशिएटिव है आपके एनवायरनमेंट के संदर्भ में, ठीक है, हाँ जी। सो आई एम गेटिंग द आंसर्स, ओके, कीप ऑन आंसरिंग गाइस, प्लीज़ एक बार सेशन को शेयर कर दीजिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़े, एंड आपको अपना कॉम्पिटिशन समझ में आएगा, राइट, कि किसकी कितनी तैयारी है, बिकॉज ऑन यूट्यूब यू कैन सी अदर पीपल आंसर्स ऑल्सो, सो बड़ा मज़ा आता है दूसरों के आंसर्स देख के अपने आंसर्स को एवेलुएट करने का, जल्दी बताइए क्या होगा इसका आंसर, ओके येस, सो आई कैन सी मोस्ट ऑफ यू आर आंसरिंग करेक्ट, वेरी वेरी गुड, आई एम रियली प्राउड ऑफ यू गाइज, सो इसका आंसर है सी, जैसे कि बहुत से बच्चों ने बोला बोथ ए एंड बी, ठीक है, क्या है इसका आंसर, सी, दैट इज बोथ ए एंड बी, सो दैट्स वेरी नाइस गोयत, अगर आप इंजॉय कर रहे हैं, यूटिलाइज कर रहे हैं 21 डे का लॉकडाउन ग्रेडअप के साथ, इससे ज्यादा खुशी वाली बात हम लोग के लिए नहीं हो सकती है। सो वॉट एग्जैक्टली इज दिस अर्थ आर, अर्थ आर जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, अर्थ आर इज ऑब्जर्व ऑन द लास्ट सैटरडे ऑफ मार्च, अभी क्योंकि लास्ट सैटरडे गुजरा मार्च का, आज क्या कौन सी तारीख है, आज 3 अप्रैल है, हमने मार्च में आखिरी शनिवार को, बिल्कुल मैंने भी मनाया था, 8:30 बजे ये ऑब्जर्व किया गया था, क्या करते हैं इसमें बेसिकली, इट इज इसमें वी आस्क पीपल, इट इज बेसिकली प्रीवियसली इट वॉज ब्रॉट to public on the roads to mark the hour, this year the famous environmental initiative went digital. Digital क्यों हो गया था, क्योंकि lockdown था, सब कुछ digital हो रहा है, यहाँ पढ़ाई digital हो रही है, कोई बाहर नहीं जा पा रहा है, so earth hour को भी digital कर दिया गया था, क्यों, और basically digital मतलब क्या होता है, people were asked to post, लोगों से बोला गया था कि आपने जो भी एक घंटा में अपनी लाइट बंद करके आपने जो भी किया है, आपने बेसिकली व्हाट यू डू, यू टर्न ऑफ योर लाइट्स फॉर 1 आवर, एक घंटे के लिए आप अपनी घर की पूरी बत्तियां बुझा देते हैं, एंड यू मे बी लाइट अ कैंडल और समथिंग, इसी सिमिलरली मिस्टर नरेंद्र मोदी हम प्राइम मिनिस्टर ने आज सुबह 9 बजे हमसे बोला है, क्या बोला है कि हमें 9 मिनट के लिए हमें सिर्फ सारी लाइट बुझा के रात को 9 बजे हमें सिर्फ कैंडल्स जलानी है, ठीक है, सो हाँ जी 28 मार्च को मनाया गया था, इस बार अगर आपसे यूजीसी पूछ ले तो, और ये क्या होता है, ये एक एनुअल इवेंट है, ये एक सालाना इवेंट है जो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड मनाता है, क्यों, टू
conserve and promote the sustainable energy. ठीक है, इट इज सेलिब्रेटेड एवरी ईयर ड्यूरिंग दिस टाइम सिविलियंस आर इंकरेज टू स्विच ऑफ द लाइट फॉर वन आवर टू हेल्प रिड्यूस द इफेक्ट ऑफ ग्लोबल वार्मिंग. ठीक है, हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल. सो हम इसमें एक घंटे के लिए 8:30 से लेकर 9:30 बजे तक जस्ट फॉर वन आवर वी आर अर्ज टू. और ये सिर्फ इंडिया में नहीं होता, दिस इज अ वर्ल्ड वाइड इवेंट, क्योंकि कौन करवाता है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड करवाता है. ठीक है, क्लियर है. वैसे ही आपको बिल्कुल संडे अभी 5 तारीख को भी करना है 9 बजे. सब कुछ बुझाकर सिर्फ कैंडल्स जलाइएगा. सो दिस क्वेश्चन इज वेरी रेलेवेंट रिगार्डिंग द करंट हैपनिंग इन इंडिया ऑल्सो, जो हमें अभी आने वाले दिन में करना है. ठीक है, एनी डाउट एनीबॉडी, एनी डाउट. इस बार, इस साल क्योंकि ये इवेंट क्या हो गया था, डिजिटल हो गया था, सिर्फ हमें फोटोज पोस्ट करनी थी, क्योंकि ये हमने देखा था सारी चीजें, हम लॉकडाउन था, सो घरों में हमने लाइट बंद करके अपनी पिक्चर्स को सोशल मीडिया पे पोस्ट किया था. ठीक है, क्लियर है गाइस, एनी डाउट एनीबॉडी. हाँ जी, एनुअल इवेंट है, ये आप याद रखेंगे. चलिए जल्दी से तीसरे क्वेश्चन पे आते हैं. द नेचुरल हैबिटेट एंड ब्रीडिंग ग्राउंड ऑफ अमूर फाल्कन रिसेंटली इन न्यूज. ये एक न्यूज में था रिसेंटली. एक प्रकार का पक्षी होता है, एक बर्ड होती है, जिसका नाम क्या है, अमूर फाल्कन. ठीक है, उनका नेचुरल हैबिटेट मतलब वो नेचुरली कहाँ पे पाए जाते हैं, कहाँ पे वो रहते हैं, क्या वो ड्राई रीजन्स ऑफ राजस्थान में रहते हैं, क्या वो नागालैंड में रहते हैं, क्या वो जम्मू कश्मीर में रहते हैं, क्या वो इन तीनों में से कहीं नहीं रहते. ठीक है, हाँ जी. सो अभी समझे हैं मोदी जी को, बिल्कुल मोदी जी ने भी उसी से एक वैसे ही फॉलो करके एक चीज की है. सो मे बी वी कैन फॉलो द सेम थिंग. हाँ जी, नहीं शुभम, मैंने मोदी जी से डिस्कस नहीं किया था, पर ये पीपीटी मैंने बिल्कुल सुबह ही बनाई है. सुबह उठकर मैंने पीपीटी बनाई है, करंट अफेयर्स मैंने सारा रिसेंट इंक्लूड किया है, ताकि आप लोग रिलेट कर पाए चीजों को. जल्दी बताइएगा. ऑफकोर्स लोन, आई एम रिस्पॉन्डिंग टू योर कॉमेंट. क्या पूछना चाह रहे हैं आप? Do you have any doubt? Keep on answering. Meanwhile, I'll answer your doubts also. हाँ जी, क्या लगता है आपको, कहाँ ये पक्षी कहाँ का है, अमूर फाल्कन? जल्दी बताइए. अमूर फाल्कन ये जो पक्षी है, ये रिसेंटली न्यूज में था, ये पक्षी कहाँ का ओरिजिनल है, ये आपको बताना है. ठीक है, हाँ जी, ओके. लोन, प्लीज रिफ्रेश योर स्क्रीन इफ इट इज नॉट क्लियर. एक बार अपना स्क्रीन को रिफ्रेश कर लीजिएगा. चलिए, सो आई एम गेटिंग द आंसर एज ए बी. बिल्कुल इसका आंसर जो आपको लग रहा है वो नहीं होगा. अगर इतना इजी होता तो मैं क्यों पूछती, है ना. ठीक है, चलिए. सो आंसर फॉर दिस इज डी. कहीं पे भी, कहीं का भी ये ओरिजिनल. आपसे क्या पूछा है, आपसे नेचुरल हैबिटेट मतलब ओरिजिनली ये जो पक्षी है अमूर फाल्कन, ये कहाँ का है, ये कहीं का भी नहीं है, ये इंडिया में से, ये इंडिया का नहीं है. सो अगर ये इंडिया का होता तो ऑफकोर्स मैं आपसे क्वेश्चन नहीं पूछती, इतना आसान होता. तो ये एक्चुअली, इफ आई टेल द अमूर फाल्कन, इट इज़ द लार्जेस्ट माइग्रेटरी स्पीशी. आपने सुना होगा माइग्रेटरी क्या होता है, ऐसे पक्षी जो पलायन करते हैं, माइग्रेट करते हैं अपने देश से दूसरे देशों में, ऑल ओवर द वर्ल्ड, ऑल ओवर द क्रॉसिंग द अर्थ, बिकॉज इनको सीजन, फॉर एग्जांपल विंटर्स अगर बहुत ज़्यादा कहीं के ज़्यादा होते हैं, हार्श होते हैं, फॉर एग्जांपल रशिया, सो ये वहाँ छोड़कर ये अफ्रीका, इंडिया, ऐसे देशों में आ जाते हैं जस्ट टू स्पेंड फ्यू मंथ्स देयर एंड दे गो बैक अगेन व्हेन द विंटर्स आर ओवर. ठीक है, हाँ जी बिल्कुल. ट्रिकी क्वेश्चन था, अगर इजी होता तो मैं क्यों पूछती. वैसे ही एनटीए भी आपको ट्रिक कर सकता है, सो बी प्रिपेयर्ड फॉर ऑल काइंड ऑफ ट्रिक्स. ठीक है, सो एज यू कैन सी द पिक्चर ऑन द बोर्ड, द सेंटर विल डेवलप डायोंग लेक इन नागालैंड. कहाँ पे ये आता है, बेसिकली नागालैंड में फेमस है, नागालैंड में ये पक्षी आता है. ठीक है, फॉर द वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट ट्रैवलिंग रैप्टर्स, ये सबसे ज़्यादा लंबी दूरी तय करते हैं, अमूर फाल्कन. ठीक है, अमूर फाल्कन कम टू डायोंग एवरी ईयर. डायोंग कहाँ है, डायोंग बेसिकली नागालैंड में है. ठीक है, नागालैंड में है. और कहाँ से शुरू करते हैं ये फ्लाइट, फ्रॉम मंगोलिया
to South Africa. So basically they travel from Mongolia to South Africa. ठीक है, और बीच में ये इंडिया में रुकते हैं, इंडिया में ये रेस्ट करते हैं, कहाँ पे? बेसिकली नागालैंड में. सो नागा एंड पंक्टी आर द नेम्स ऑफ टू फैलकॉन्स दैट रिटर्न टू द लेक इन नागालैंड. सो दो प्रकार के प्रजाति हैं नागा एंड पंक्टी. ठीक है, कहाँ पे आए थे? नागालैंड में आए थे. सो एज पर द यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज द वर्ल्ड हैज रिकॉग्नाइज पंक्ति विलेज इन नागालैंड एज अ वर्ल्ड्स अमूर फैलकॉन कैपिटल. सो याद रखना, जो पंक्ति विलेज है, जो पंक्ति विलेज है वो कहाँ पर है? वो नागालैंड में है. ठीक है, क्लियर है? हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, ऐसे करंट अफेयर्स हम करते रहेंगे बीच में, डोंट वरी. हाँ जी, ठीक है. सो डिड यू गाइज अंडरस्टैंड. पूजा, मैं हिंदी में बिल्कुल कन्वर्ट करके आपको ट्रांसलेट करके बता रही हूँ, पीपीटी इंग्लिश में है, बिकॉज एज यू नो वी आर ट्राइंग टू कम अप विद मोर सेशंस, वी आर प्रिपेयरिंग पीपीटी इन द मॉर्निंग ओनली. सो मैं कॉन्टेंट इज इन द इंग्लिश बट आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन इन हिंदी एज वेल. ठीक है, सो अमूर फाल्कॉन एक प्रकार की प्रजाति होती है चिड़िया की, जो क्या करती है? पलायन करती है. इट माइग्रेट्स फ्रॉम द कोल्डर रीजन ऑफ मंगोलिया रशिया, और ये लॉन्गेस्ट बर्ड होती है जो सबसे ज्यादा रास्ता तय करती है, स्टार्टिंग फ्रॉम मंगोलिया टू साउथ अफ्रीका. बीच में ऑफकोर्स क्योंकि थक जाते हैं, बहुत लंबा रास्ता होता है, कुछ टाइम में लोग रुकते हैं इंडिया में. इंडिया में कहाँ रुकते हैं? नागालैंड में. ठीक है, नागालैंड में एक लेक है दयोंग, दयोंग लेक में रुकते हैं, और उसी को वर्ल्ड का फाल्कॉन कैपिटल बोला गया है. ठीक है, क्लियर है? एनी डाउट एनीबॉडी जल्दी से बता दीजिएगा. आपने कुछ इसमें, यू हैव लर्न्ड अ न्यू थिंग, सो रिमेंबर, बिकॉज दिस इज रिलेटेड टू एनवायरनमेंट एंड दिस इज रिलेटेड टू इंडिया. बेसिकली दे कैन आस्क यू नागालैंड, दे कैन आस्क यू अमूर फाल्कॉन, दे कैन आस्क यू अबाउट द माइग्रेटरी बर्ड, ऑल दोज थिंग्स. ठीक है, चलिए ऑफ कोर्स इट इज अ वेरी वाइड यूनिट बट हम इसको कवर करने की कोशिश करेंगे. चलिए, सो चौथे क्वेश्चन पे आते हैं. कंसिडर द फॉलोइंग अबाउट द एनर्जी एंड रिसोर्स इंस्टीट्यूट. एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है, आपने सुना होगा, बहुत फेमस है, टेरी आपने सुना होगा, इसके बारे में काफ़ी रिपोर्ट्स आती हैं, टेरी काफ़ी न्यूज़ में रहता है, अलग अलग फाइंडिंग्स देता है टेरी. ये रिलेटेड है अपने हमारे एनवायरनमेंट से, ठीक है, जो हमारा पर्यावरण है, पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट से. सो इट्स काइंड ऑफ एन इंस्टीट्यूट. सो टेरी क्या है? पहला ऑप्शन आपसे पूछा गया है, इट इज अ रिसर्च आर्म ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज. क्या ये हमारी जो पर्यावरण मिनिस्ट्री है उसी का एक आम है, उसी का एक पार्ट है जो तेरी है? और दूसरी चीज पूछी आपसे, ऑयल जैपर टेक्नोलॉजी. दूसरी आप यहाँ पे क्या चीज पढ़ने वाले हैं आज इस क्वेश्चन के थ्रू, ऑयल जैपर क्या होता है? ये भी आपका एनवायरनमेंट वाटर पोल्यूशन से रिलेटेड है, इट इज रिलेटेड टू द वाटर पोल्यूशन. सो ऑयल जैपर टेक्नोलॉजी क्या, जो बायो रेमिडिएशन के लिए होती है, उसको टेरी ने डेवलप किया है. पहली चीज आपसे पूछिए, देव आस्क यू व्हाट इज टेरी, टेरी क्या है? क्या ये हमारा जो मिनिस्ट्री है एनवायरनमेंट की, उससे रिलेटेड एक संस्था है? और दूसरी चीज पूछी है कि ऑयल जैपर एक टेक्नोलॉजी होती है, मैं समझाऊंगी क्या होती है, जिनको पता है वो आंसर करिएगा. क्या ये जो टेक्नोलॉजी है ऑयल जैपर की, टेरी ने डेवलप करी है? जल्दी बताइएगा. वी हैव स्टिल 3-4 क्वेश्चंस मोर. अगर आप नहीं भी सुना है तो थोड़ा सा हिंट कोशिश करिएगा अपना लॉजिक यूज करने की. क्या ये हमारी मिनिस्ट्री वाली मिनिस्ट्री की एक शाखा है? क्या आपने कहीं सुना है कि ये हमारी सरकार से रिलेटेड है? क्या ऑयल जैपर के बारे में आपने सुना है? सो बेसिकली क्या ऑयल जैपर टेरी ने डेवलप की होगी? बिकॉज ऑफकोर्स इट कुड बी अ रिसर्च, इट कुड बी अन ऑर्गेनाइजेशन वर्किंग फॉर द एनवायरमेंट. ठीक है, बिल्कुल जाहिदा, लेट नहीं है, जहां से जुड़े हैं जब जागो तब सवेरा. चौथा क्वेश्चन है, ट्राई टू अटेम्प्ट इट, जल्दी बताइए. हाँ जी, सो सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल. सो इसका आंसर आई विल टेल यू, इसका आंसर है बी. सो मोस्ट ऑफ यू वर आंसरिंग एज सी, जो कि मुझे पता था. सो ऑफकोर्स अगर सी होता, अगर 1 सही होता, तो मैं आपसे क्यों पूछती? क्योंकि आपको लगेगा कि जो ये टेरी है, द एनर्जी एंड रिसोर्स इंस्टीट्यूट, ये हमारा मिनिस्ट्री से रिलेटेड होगा.
सबको लगेगा अगर होता तो हम यहाँ क्वेश्चन क्यों पूछते. बिल्कुल ये MOEFCC से रिलेटेड नहीं है. इट इज़ नॉट रिलेटेड टू द मिनिस्ट्री. वॉट एग्जैक्टली इज टेरी? एज यू कैन सी टेरी का ये ऑफिशियल लोगो है. ये एक नॉन प्रॉफिट रिसर्च इंस्टीट्यूट है. क्या है ये एक तरीके की NGO समझ सकते हैं. ये नॉन प्रॉफिट रिसर्च इंस्टीट्यूशन है. क्या करता है ये? काम करता है वर्क ऑफ एनर्जी एनवायरमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट. ठीक है. और ये कब एस्टैब्लिश हुआ था तेरी? इट वॉज एस्टैब्लिश इन द ईयर 1974 में एज टाटा एनर्जी रिसर्च इंस्टीट्यूट. और उसका नाम रखा गया था तेरी कब? 2003 में. ठीक है. एस्टैब्लिश इन द ईयर 1974. फर्स्ट थिंग मिंकू जुनेजा जी, मटेरियल आपको YouTube पे नहीं मिलता. फॉर मटेरियल यू प्लीज़ विजिट Gradeup क्लासरूम. वहाँ पे जाके यू कैन गेट असिस्टेंस. वहाँ पे हमारे कोर्सेज चलते हैं. देयर यू कैन गेट द मटेरियल. ठीक है. दिस इज बेसिकली फ्री क्लासेस, सो यू कैन अटेंड एज मच यू वॉन्ट ऑनलाइन. ठीक है. हाँ जी. सो आया समझ में आप लोग को? ये हमारा MOEFCC मिनिस्ट्री का, जो हमारी पर्यावरण मिनिस्ट्री है, उसका पार्ट नहीं है. ये एक नॉन प्रॉफिट रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है. ठीक है. ऑयल जैपर क्या होता है? ऑयल जैपर अगर मैं बताऊं, ऑयल जैपर बेसिकली इट इज अ कॉन्सेप्ट जो कि क्या क्लियर करता है? ऑयल स्पिल. ठीक है. ये बैक्टीरिया होते हैं. दे आर द बैक्टीरिया जो कि ऑयल स्पिल को नष्ट करने में सार्थक होता है. दे कैन बेसिकली kill the oil spill. ठीक है. oil spill आपको पता है what exactly is this oil spill? oil spill क्या होता है? आपने देखा होगा lakes पे एक तेल की परत जम जाती है. there is a thick lining of oil. whenever we transport ships, we transport material, the oil, the petrol from the ship could leak over the lake surface and that forms a layer. राइट. सो दैट पर्टिकुलर थिंग इज कॉल्ड एज द ऑयल स्पिल. उस ऑयल स्पिल को, उस तेल की परत को हटाने के लिए ये क्या है? ये एक वाटर पोल्यूशन है. दिस इज अ फॉर्म ऑफ वाटर पोल्यूशन. इसको नष्ट करने के लिए ऑयल जैपर टेक्नोलॉजी आई है. ठीक है. क्लियर है? हाँ जी. सो दीज आर हेयर यू लर्न 3 or 4 इंपॉर्टेंट थिंग्स. पहली चीज आपने क्या पढ़ी? कि तेरी एक एनजीओ है. वो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट से जुड़ा हुआ नहीं है. ठीक है. कब ये लॉन्च हुआ था? 1974 में. इसका नाम रखा गया था 2003 में. ठीक है. सेकेंड थिंग विच यू लर्न हेयर इज वॉट एग्जैक्टली इज ऑयल जैपर. ऑयल जैपर क्या है? एक टेक्नोलॉजी है जिसमें बैक्टीरिया का यूज करते हैं. ठीक है. दीज बैक्टीरियाज एंड वायरसेस आर टू मच इन दीज डेज, यू नो, कोविड कोरोना वायरस, द नोबल कोरोना वायरस. सो ऑल दीज फ्यू थिंग्स रिलेटेड टू योर एनवायरमेंट आर वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है. क्लियर है? सो थैंक यू फॉर द सब्सक्रिप्शन सुहाना. यू विल गेट मोर वीडियोज लाइक दिस. हम रोज 12 बजे आते हैं. यू कैन चेक आउट द प्रीवियस लिस्ट एज वेल. चलिए. सो ऑयल जैपर समझ में आ गया. तेरी और भी क्या करता है? एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट. ये भी आपने न्यूज़ में सुना होगा बिकॉज SDG आपका इम्पॉर्टेंट टॉपिक है एनवायरमेंट का, यू नो, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल. अंडर दैट देर इज दिस वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट विच इज ऑल्सो ऑर्गेनाइज बाय द टेरी. ठीक है. अनदर थिंग गिवन बाय टेरी इज ग्रीन रेटिंग फॉर इंटीग्रेटेड हैबिटेट असेसमेंट. ठीक है. गृहा करके एक रेटिंग होती है जिसमें बेसिकली इट रेट्स द व्हाट द बिल्डिंग एज पर देयर ग्रीन, यू नो, ग्रीन यूजिंग. फॉर एग्जांपल आपका जो बिल्डिंग है हाउ मच एनवायरमेंट फ्रेंडली इट इज. सो तेरी की तरफ से ही ये लाया गया है जिसका नाम है गृहा को. वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट भी तेरी लाता है. ठीक है. नोवल का नाम अनुराधा. नोवल मतलब बेसिकली दिस इज अ न्यू वायरस, न्यू ब्रीड ऑफ वायरस. मे बी यू कैन से अनदर म्यूटेशन ऑफ वायरस दैट हैज बीन डेवलप्ड. कोरोना एक ऑलरेडी ये वायरस हो चुका है, जैसे सार्स है, मर्स है, बट ये जो COVID-19 है वो उसी का एक नया म्यूटेशन है, इसलिए उसको नोवल बोला गया है. ठीक है. क्लियर है? हाँ जी. मैनेजमेंट एज ऑफ नाउ इट्स नॉट पॉसिबल सौम्या. आई होप यू इट्स क्लियर. मिंटी टेरी इज द, ये लिखा हुआ है क्वेश्चन में, द एनर्जी एंड रिसोर्स इंस्टीट्यूट. तेरी का फुल फॉर्म क्या है? द एनर्जी एंड रिसोर्स इंस्टीट्यूट. द एनर्जी एंड रिसोर्स इंस्टीट्यूट तेरी. ये 1974 में आया था. ये एक एनजीओ है.
Any doubt, guys? Is it clear? Green building जो बच्चे पूछ रहे हैं, green building क्या होता है? Green building basically ऐसी building होती है जो basically आपके environmental friendly होती है. ठीक है, उसमें आपने जो lights की हैं, that are basically renewable, solar lights आपने use करी हैं, आपने जो water system use किया है, वो भी कैसा है? आप water को conserve कर रहे हैं, so you are basically connecting all the dots, आप उसको एक green building बना रहे हैं, you are making it totally environmental sustainable, so उसको rate करने के लिए ग्रीहा करके एक rating आती है, ठीक है, वो भी तेरी ने किया है. ठीक है, हाँ जी, because these things could be asked, organizations पूछ सकते हैं. पिछली बार NTA ने आपसे question पूछा था, they ask you question regarding the green code, green building code. So if they can ask you such questions, they can ask you what exactly is GRIHA also. So GRIHA का full form याद कर लीजिएगा, it's green rating for integrated habitat assessment. चलिए, so बताइए फिफ्थ क्वेश्चन, जल्दी से 3-4 क्वेश्चंस मोर. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट अबाउट पीएम केयर फंड. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है. क्यों इंपॉर्टेंट है? बिकॉज डिजास्टर मैनेजमेंट, टाइप्स ऑफ डिजास्टर एंड देयर मिटिगेशन इज इन योर सिलेबस. NTA इन द लास्ट सेशंस दे हैव आस्क्ड यू रिगार्डिंग द डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005. ठीक है, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट, डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, वो पूछ चुके हैं. सो जल्दी से मुझे आंसर बताइए इसका. पीएम केयर फंड, आप सबने इसमें डोनेट किया होगा, आई एम प्रीटी श्योर. इवन आई डोनेटेड, वी एट ग्रेडअप एज अ कंपनी, वी ऑल्सो डोनेटेड आर वन डे सैलरी, मेनी ऑफ देम. सो पीएम केयर एक तरीके का एक फंड है, तो आपको बताना है ये फंड कैसा है, ये फंड क्यों यूज किया जाता है, क्या ये पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है जिसमें जो कंट्रीब्यूशन होता है वो आपका क्या कहलाया जाएगा. बेसिकली आपका अगर कोई कंपनी, इफ एनी कंपनी इज कंट्रीब्यूटिंग, तो वो उनका सोशल वेलफेयर की तरह काउंट किया जाएगा. और दूसरा पॉइंट, द सेकंड पॉइंट दे आर आस्किंग इज, क्या पीएम, प्राइम मिनिस्टर जो हमारे नरेंद्र मोदी हैं, वो इसके चेयरमैन हैं. बताइए, वो इसके चेयरमैन हैं और इसके मेंबर दूसरे कौन है? डिफेंस मिनिस्टर, होम मिनिस्टर और फाइनेंस मिनिस्टर. बताइए. सो पीएम फंड वॉज वेरी मच इन न्यूज, दिस पीएम केयर्स एंड दिस इज करंट अफेयर्स. दिस हैज बीन लॉन्च इन 2020 लास्ट मंथ ओनली फॉर द कोविड. ये COVID-19 के लिए इस फंड को लॉन्च किया गया है, दैट्स वाई इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर करंट अफेयर्स. कोविड के लिए लॉन्च किया है पीएम केयर्स. तो पीएम केयर्स क्या है, जल्दी बताइए. ओके, सो बोथ पीपल आर सेइंग एस सी, फाइन. Quickly, it is a tough question, but this is very much relevant. As a aware citizen of the country, भी आपको ये पता होना चाहिए. It's not required कि आप NTA का paper देने वाले हैं, आप UPSC का paper दे रहे हैं, नहीं. क्योंकि PM care हमें as a देश का good नागरिक also we should be knowing about it. ठीक है, हाँ जी. So most of you are answering it correct. Of course, the answer is C. ठीक है, PM care क्या है? जैसे कि आप देख सकते हैं, PM care fund stand for Prime Minister सिटीजन असिस्टेंट एंड रिलीफ इन इमरजेंसी सिचुएशन फंड. क्या फुल फॉर्म है? प्राइम मिनिस्टर सिटीजन असिस्टेंस एंड रिलीफ इन इमरजेंसी सिचुएशन फंड. ठीक है, सो जैसे कि आपको पता है, हाँ जी, दैट इज द मेन क्वेश्चन एज मिस्टर अनिल इज आस्किंग, मैम हाउ इट इज डिफरेंट फ्रॉम द PMRF, प्राइम मिनिस्टर नेशनल रिलीफ फंड, जो आपको कब आया था? ये जो लॉन्च किया था वो हमारे प्राइम मिनिस्टर नेहरू ने किया था. ठीक है, 1948 के टाइम ये फंड लॉन्च किया गया था. और जो हमारा प्राइम मिनिस्टर केयर फंड है, ये 2020 में लॉन्च किया है, ये हमारे नरेंद्र मोदी जी ने किया है. सो एज यू नो दिस इज अ बेसिक टेक्निक, दिस इज अ न्यू थिंग. नरेंद्र मोदी जी नए चीज़ों को लेकर आ रहे हैं, वो पुरानी चीज़ें जो कहीं ना कहीं गांधी लेगेसी से जुड़ी हैं, ही इज ट्राइंग टू चेंज मैनी थिंग्स. सिमिलरली दिस इज ऑल्सो अ न्यू इनिशिएटिव. बट इम्पॉर्टेंट थिंग टू नोट हेयर इज, पीएम केयर पीएमआरएफ से बहुत अलग है.
क्यों अलग है? क्योंकि प्राइम मिनिस्टर केयर फंड का जो मालिक है बेसिकली, वो प्राइम मिनिस्टर के अलावा डिफेंस मिनिस्टर, होम मिनिस्टर और फाइनेंस मिनिस्टर है. वेयर एज जो नेहरू जी का, जो हमारे जवाहरलाल नेहरू का प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड था, वो तब बनाया था जब भारत आज़ाद हुआ था. वैन इंडिया गॉट इंडिपेंडेंस, तब ये फंड बनाया गया था. सो बेसिकली दिस फंड वॉज इन द सोल कंट्रोल ऑफ वॉट? प्राइम मिनिस्टर. ठीक है, सो याद रखिएगा, ये जो PMRF था, जो PMRF है, दैट इज टोटली ड्रिवन एंड मॉनिटर्ड बाय द प्राइम मिनिस्टर आफ्टर 1985. ये आपको लिखा है, मे बी स्क्रीन क्लियर नहीं है, बट आफ्टर 1985, आफ्टर हु केम? राजीव गांधी केम. राजीव गांधी जी ने इसको मतलब इससे पैसे खर्च करना सिर्फ प्राइम मिनिस्टर का ही हक होता है. प्राइम मिनिस्टर की डिस्क्रिशन से ही आप इससे पैसे खर्च कर सकते हैं. बट दिस द मोदी जी का जो केयर फंड है, इट इज मोर डेमोक्रेटिक. डेमोक्रेटिक कैसा है? अकेले मोदी जी का इसमें डिस्क्रिशन नहीं है. ओनली प्राइम मिनिस्टर विल नॉट डिसाइड कि कहाँ पे इसका पैसा खर्च करना है. हु विल डिसाइड? देर इज अ कमिटी ऑफ 3 पीपल. होम मिनिस्टर, ठीक है, होम मिनिस्टर अमित शाह जी, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला जी एंड डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी. सो अपार्ट फ्रॉम मिस्टर मोदी, 3 लोग और इसके पार्ट रहेंगे, राजनाथ सिंह जी, अमित शाह जी और निर्मला जी. ठीक है, क्लियर है? एनी डाउट एनी वन? सो दो चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए. व्हाट इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन पीएम केयर एंड पीएम नेशनल रिलीफ फंड? हाँ जी, सो थैंक यू. इफ यू हैव अंडरस्टूड लेट्स क्विकली मूव टू द सिक्स्थ क्वेश्चन. ये भी उससे रिलेटेड है. प्राइम मिनिस्टर नेशनल रिलीफ फंड हैज नॉट बीन कॉन्स्टिट्यूटेड बाय द पार्लियामेंट. ठीक है, प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड इज एग्जेम्प्ट, मतलब अंडर द इनकम टैक्स एक्ट. प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड को छुटकारा मिला है. द डोनेशन अंडर दिस फंड आर फ्री फ्रॉम द इनकम टैक्स प्रोविजन. ठीक है, ये पुराना वाला फंड है, ये पीएम केयर से अलग है, ये पीएम केयर से अलग है. ठीक है, द ओल्ड फंड विच वॉज लॉन्च इन द 1948. ठीक है, एनी डाउट? हाँ जी, वेरी क्लियर, थैंक यू सो मच. सो जिनको आगे इस क्वेश्चन से आपको और क्लियर हो जाएगा, द पीपल हु हैवंट अंडरस्टूड, इसका आंसर दीजिएगा. तीसरा ऑप्शन है, आई मीन द पॉइंट इज देयर, ओनली वॉलंटरी डोनेशन बाय इंडिविजुअल आर एक्सेप्टेड. मतलब सिर्फ स्व इच्छा से, आप अपनी इच्छा से जो डोनेशन करेंगे इंडिविजुअल या संस्थाएं, वो इस फंड में एक्सेप्ट किया जा सकता है. पहला द फर्स्ट स्टेटमेंट क्या पूछा है? प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड कंस्टिट्यूट, पार्लियामेंट ने कंस्टिट्यूट नहीं किया है. ठीक है, नोट, इट हैज नॉट बीन कंस्टिट्यूटेड बाय पार्लियामेंट. इसके तहत दिया हुआ जो कंट्रीब्यूशन है, क्या वो इनकम टैक्स की छूट मिलती है उसमें? ये दूसरा पॉइंट है. तीसरा पॉइंट है कि इंडिविजुअल अपनी इच्छा से, स्व इच्छा से, दैट इज द वॉलंटरी कॉन्ट्रीब्यूशन आर एक्सेप्टेड. टेल मी, क्या सब सही है? क्या एक और दो सही है? क्या सिर्फ तीसरा सही है? That this is a very easy question because we have already discussed PM Care Fund. PM Care आपको पता होना चाहिए, similarly Prime Minister Relief Fund भी आपको पता होना चाहिए. जल्दी, हाँ जी, okay. So I am getting the answers as right. Of course, people are able to solve this answer. See, now you are able to crack it because of course you have understood the basic difference between these two fund. PM Care और जो मोदी जी का fund है और जो नेहरू जी का fund है. ठीक है, हाँ जी, हाँ जी, ऑल ऑफ द अबाव, बिल्कुल. सो इसका आंसर है डी, दैट इज ऑल ऑफ द अबाव. एज यू कैन सी, द फंड जो हमारा प्राइम मिनिस्टर नेशनल रिलीफ फंड है, ये कब हुआ था? ये 1948 में आया था. ठीक है, एंटायरली पब्लिक कॉन्ट्रीब्यूशन इसमें आता है. गवर्नमेंट कोई बजटरी सपोर्ट नहीं देती, देर इज नो बजटरी सपोर्ट. ठीक है, जो इससे जो खर्चा करना होता है, एनी डिसबर्समेंट, एनी खर्चा, एनी काइंड ऑफ रिलीज ऑफ मनी फ्रॉम दिस फंड इज बेसिकली डन बाय द अप्रूवल ऑफ प्राइम मिनिस्टर. ठीक है, इट हैज नॉट बीन कॉन्स्टिट्यूटेड बाय द पार्लियामेंट. इसको संसद ने नहीं बनाया है, नॉट बाय पार्लियामेंट. इट वॉज बेसिकली मेड बाय एन एग्जीक्यूटिव एक्ट इन द ईयर 1948. ठीक है, ये क्या है? एक तरीके का ट्रस्ट है. दिस इज अ ट्रस्ट अंडर द इनकम टैक्स एक्ट एंड व्हाट इट इज एग्जेम्प्टेड अंडर द इनकम टैक्स एक्ट ऑफ 1961.
ठीक है, इसमें छूट मिलती है इनकम टैक्स के तहत 1961 के एक्ट के तहत। और इसको कौन मैनेज करता है, बिल्कुल मैं पूरा हिंदी में ही समझा रही हूँ, इसको कौन मैनेज करता है, इसको प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। यहीं पे हमारा पीएम केयर जो मोदी जी का फंड है वो अलग है, इसको अकेले प्राइम मिनिस्टर मैनेज नहीं करेंगे, इसको इसको प्राइम मिनिस्टर के अलावा तीन लोग और मैनेज करेंगे, डिफेंस मिनिस्टर, होम मिनिस्टर और हमारा फाइनेंस मिनिस्टर, ठीक है। दोनों में अंतर समझ में आ गया। और इसको पार्लियामेंट ने नहीं बनाया है, ये एक ट्रस्ट है, बिल्कुल ये नेहरू जी का फंड है पीएम एनआरएफ, और जो पीएम केयर फंड है वो मोदी जी का फंड है, ठीक है। एक बार बता दीजिएगा, इज इट क्लियर, एक बार यस मैम बोल दीजिएगा, एक बार यस मैम, ऑल द पीपल, ऑल द लाइव पीपल हु आर हेयर, अराउंड 280 पीपल हु आर अटेंडिंग द सेशन, प्लीज लेट मी नो वेदर दिस वॉज, दिस इज क्लियर टू यू एंड दिस वॉज अ एक्स्ट्रा न्यू इन्फॉर्मेशन विच यू गॉट फ्रॉम दिस सेशन, ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल, पीएम एनआरएफ एंड पीएम केयर्स। चलिए, थैंक यू सो मच। सो लास्ट टू क्वेश्चंस आर रिमेनिंग, विच ऑफ द फॉलोइंग पेयर, आपको पेयर को मैच करना है, ठीक है, पेयर को मैच करना है कि कौन किसको हेड करता है, यू हैव टू मैच द करेक्ट पेयर। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को कौन हेड करता है, प्राइम मिनिस्टर। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को कौन हेड करता है, यूनियन सेक्रेटरी, ठीक है, जो हमारा एमएचआरडी में होता है। एमएचआरडी इज व्हाट, मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स एंड डेवलपमेंट, जो हमारा यूजीसी करवाती है, यूजीसी इसी के तहत आता है, जो एनटीए, यू माइट बी अवेयर ऑफ द एनटीए, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, ठीक है। हाँ जी, थैंक यू सो मच। चलिए, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी जो कि क्या है, एनडीएमए, एनडीएमए पिछली बार एनटीए ने पूछा था आपसे, इसको कौन हेड करता है, होम मिनिस्टर, ठीक है। और नेशनल एग्जीक्यूटिव कमिटी, ये भी जो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत आती है, इसको इसको होम सेक्रेटरी, यूनियन होम सेक्रेटरी हेड करते हैं। जल्दी बताइएगा, पीएम केयर भी, पीएम केयर भी प्राइम मिनिस्टर ने बनाया है, पार्लियामेंट ने नहीं बनाया है, बोथ आर सेम इन दिस रिस्पेक्ट, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से ही दोनों को बनाया गया है, ठीक है। बताइए क्या क्या करेक्टली मैच है, तीन इसमें से रॉन्ग है, थ्री ऑप्शंस इन दिस आर रॉन्ग, ओनली वन इज राइट, जिसको करेक्टली मैच किया गया है। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी आपने सुना होगा एनवायरमेंट में, राइट, व्हाट वी कॉल इज एनटीसीए, एनटीसीए को क्या प्राइम मिनिस्टर हेड करते हैं। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, टेस्टिंग एजेंसी क्या यूनियन सेक्रेटरी ऑफ एमएचआरडी करते हैं। डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को क्या होम मिनिस्टर करते हैं, बताइए क्विकली गाइज, गिव मी द आंसर, दो क्वेश्चंस और बचे हैं। ओके, सो एवरीवन इज सेइंग बी दैट, क्योंकि एनटीए हमने सुना है, एनटीए हमारा पेपर करवाता है, तो एनटीए सही होगा। वेरी स्मार्ट पीपल, वेरी सेफ, सेफ प्ले, यू आर प्लेइंग क्वाइट सेफली। हाँ जी, बताइए एनटीए को ये कर, एनटीए सही है, बाकी सब गलत है, आर यू श्योर, आर यू श्योर। हाँ जी, सो आई डिडंट गेट एनी वन आंसर। हाँ जी, तो लोन ने मुझे एक आंसर दिया है, लोन एंड नेट उर्दू, बिल्कुल आपने भी सही दिया है। चलिए, सो इसका आंसर है डी, सिर्फ डी सही है, ठीक है, ओनली डी इज करेक्ट, बाकी सब गलत हैं, बाकी सब गलत हैं। अगर इजी होता तो मैं क्यों पूछती, ठीक है। अगेन द सेम थिंग, ऑफ कोर्स आई नो दिस इज नॉट इजी, वी आर प्रिपेयरिंग यू फॉर द टफ, अगर इससे रिलेटेड कुछ भी आ जाए यू शुड बी एबल टू क्रैक इट, ठीक है गाइस, एनी डाउट एनीबॉडी। हाँ जी, चलिए, सो एनटीए, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो आपका पेपर करवाती है, जो आपका कर्ता धरता है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी आपका एग्जाम करवाएगी, जो यूजीसी का, ठीक है, नेट जो आप देने वाले हैं, जब भी देंगे जून में जुलाई में, तो इसमें कौन इसको हेड करता है, एन एमिनेंट एजुकेशनिस्ट, मतलब इसमें कोई सेक्रेटरी नहीं होते, कोई एक एमिनेंट एजुकेशनिस्ट होते हैं, वन ऑफ द फेमस एजुकेशनिस्ट हु इज बेसिकली अपॉइंटेड बाय द एमएचआरडी, मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स एंड डेवलपमेंट। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को कौन सेट करता है, चेयरमैनशिप ऑफ मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट, ठीक है। सो एनटीसीए, एनटीसीए कौन करता है, मिनिस्ट्री करती है, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड क्लाइमेट चेंज, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। हाँ जी, सो याद रख लीजिएगा, जो हमारा एनटीए है, एनटीए को यूनियन सेक्रेटरी नहीं करता, कोई फेमस शिक्षाविद, शिक्षाविद जो होगा, जो फेमस एजुकेशनिस्ट होगा वो हेड करेगा,
टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को प्राइम मिनिस्टर नहीं करते, कोई एक सेक्रेटरी होंगे, कौन सी, MOEF सीसी में, इस मिनिस्ट्री के तहत जो सेक्रेटरी होंगे। डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को होम मिनिस्टर नहीं करते, प्राइम मिनिस्टर करते हैं। अभी जो हमारे नेशनल, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं मिस्टर नरेंद्र मोदी जी, वो इसको हेड कर रहे हैं। ठीक है, किसके तहत आता है ये? नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005। ये बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज डिजास्टर इज अ टॉपिक इन योर चैप्टर 9 पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरमेंट। ठीक है, ठीक है, एग्जैक्टली, वी आई एम मेकिंग यू टफ सो दैट यू कैन डील विद इट सिंपली वेन एवर यू आर आस्क्ड सच काइंड ऑफ क्वेश्चंस इन एनटी एग्जामिनेशन। ये सही है। नेशनल एग्जीक्यूटिव कमिटी कौन हेड करता है? यूनियन होम सेक्रेटरी। ठीक है, क्लियर है। चलिए जल्दी से लास्ट के दो क्वेश्चन करते हैं हम। रिसेंटली द इंडियन आर्मी हैज लॉन्च वॉट टू कॉम्बैट COVID-19। सो दिस इज ऑल्सो अ न्यूज आर्टिकल ऑफ मार्च लास्ट वीक। लास्ट वीक के मार्च के महीने में ये ऑपरेशन लॉन्च हुआ था। ठीक है, इंडियन आर्मी ने किया था इसको कोविड से लड़ने के लिए। जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। नो ऑफ कोर्स नॉट, वील ट्राई टू कवर मोर करंट अफेयर्स, बट बेसिकली वी डू इट इन द कोर्स विच इज द ग्रेडअप ऐप पे आपका कोर्स चलता है। ठीक है, क्लियर है। टफ क्वेश्चंस नहीं है ये। अगर आपसे पिछली बार का पेपर एनटीए का बहुत लोगों को टफ लगा था, क्यों लगा था? बिकॉज उनके लिए वो नया पैटर्न था। अगर हम उस हिसाब से तैयारी नहीं करेंगे, सो इस बार अगर कोई ऐसा टफ क्वेश्चन आएगा तो हाउ यू गाइज विल बी एबल टू सॉल्व इट। लास्ट ईयर एनटीए डिड आस्क यू ऑल दीज क्वेश्चन, डिजास्टर अथॉरिटी, गृह कोड, ग्रीन बिल्डिंग कोड, सो दीज आर द क्वेश्चन विच आर यूजली आस्क। ऑपरेशन, कौन सा ऑपरेशन था इंडियन आर्मी का? जल्दी बताइए, जल्दी, क्विकली, वेरी इजी क्वेश्चन, दिस इज अ वेरी इजी क्वेश्चन। कोविड से लड़ने के लिए इंडियन आर्मी ने ये लॉन्च किया था। बिल्कुल, ओके ओके, सो सी डी, सोशल डिस्टेंसिंग। हाँ जी, ऑफकोर्स, बिकॉज मुझे पता है ये क्वेश्चन मैंने खुद बनाया है, मुझे पता है ज्यादा से ज्यादा बच्चों को लग रहा होगा, ऑफकोर्स स्टे होम, सोशल डिस्टेंसिंग, बिकॉज दैट इज इन, दैट इज इन, जो बहुत ज्यादा फैशन में रहता है हमें वही लगता है। ठीक है, क्वारंटाइन का टाइम है, सोशल डिस्टेंसिंग चल रहा है, स्टे होम चल रहा है, सो आधे से ज्यादा बच्चों को यही लगेगा, आई एम प्रिटी श्योर। चलिए इसका आंसर मैं आपको जल्दी से बताती हूँ। हाँ जी, सो जो फैशन में होता है जरूरी नहीं है वो सही है। इसका आंसर है ऑपरेशन नमस्ते, इसका ऑपरेशन है ऑपरेशन नमस्ते। सो बेसिकली नॉट स्टे होम, नॉट सोशल डिस्टेंसिंग। ठीक है, ठीक है, ये आपको खुद करना है। सो बेसिकली जो इंडियन आर्मी के जो जनरल हैं, जनरल मनोज मुकुंद नवावरे नरवाने, एज यू कैन सी हिज पिक्चर, यू कैन सी हिज पिक्चर, राइट? सो जनरल मनोज मुकुंद नवांद्रे, उन्होंने ये ऑपरेशन नमस्ते, ऑपरेशन नमस्ते को लॉन्च किया था। ठीक है, क्लियर है, एनी डाउट? हाँ जी बिल्कुल, एनी डाउट, क्लियर है। चलिए, सो इस सेशन के लास्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं जल्दी से, क्विकली क्विकली विल कम टू द लास्ट सेशन ऑफ दिस क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस सेशन। सो क्लियर है, ऑपरेशन नमस्ते किसने किया था? मुकुंद नवांद्रे। ठीक है, हाँ जी, चलिए पहला क्वेश्चन सही हुआ, कोई बात नहीं, तभी पहला क्वेश्चन थोड़ा इजी भी था। इसको बताइए जल्दी से, हमारा बायो, ठीक है, बायोटेक्नोलॉजी भी हमारा एनवायरमेंट का एक पार्ट है। वी हैव दिस एज अ पार्ट, एज अ पार्ट ऑफ योर यूनिट 9। यूनिट 9 में आपका वी हैव दीज थिंग्स इन एज योर, यू नो, सॉइल पोल्यूशन, एनवायरमेंट पोल्यूशन। सो आंसर इसका बताइए जल्दी से, बीटी कॉटन इज अ जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट कॉटन वेराइटी। जो बीटी कॉटन है आपने सुना होगा, ये एक तरीके का जेनेटिक वेराइटी होती है, इट्स काइंड ऑफ अ जेनेटिक इंजीनियरिंग जो करते हैं हम। वो एक बीटी कॉटन क्या एक पेस्ट रेसिस्टेंट वेराइटी है? मतलब पेस्ट क्या होता है? जो जो कहीं ना कहीं आपके प्लांट्स को अटैक करते हैं, क्या ये एक वैरायटी है? क्या इन इंडिया जो जियाक है, जो जियाक है उसको हम क्या बोलते हैं? जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमिटी किसके तहत आती है? क्या वो डीएसटी के तहत आती है? अंडर द डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी। जल्दी बताइए, वेरी गुड, सारे बच्चे इसका सही आंसर दे रहे हैं, आई एम रियली प्राउड ऑफ यू गाइज। बिल्कुल, वेरी नाइस, वेरी नाइस, सब लोग आंसर दीजिएगा। लास्ट क्वेश्चन है, ये खत्म करेंगे हम सेशन इससे। फाइनली बच्चे इंप्रूव हो गए, फाइनली मुझे सही आंसर मिलने लग गए हैं। सबने आंसर देख लिया, आई नो बाय मिस्टेक आई डिड इट, दैट्स व्हाई सब आंसर सही दे रहे हैं। काफी होशियार हैं आप लोग,
वेरी नाइस, इट्स ओके इट्स ओके. चीटिंग चीटिंग भी कई बार थोड़ी बहुत चल जाती है. सो लास्ट क्वेश्चन का आंसर है ए. बीटी कॉटन इज अ जेनेटिक इंजीनियरिंग वेराइटी. इट इज जेनेटिकली मॉडिफाइड पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट वेराइटी. ठीक है, बीटी कॉटन है. और पर जो जो उसको अप्रूव करता है, ऐसा कोई भी जो हमारा बीटी कॉटन हुआ, ठीक है, बीटी ब्रिंजल हुआ, इस टाइप का कोई भी जो जेनेटिक इंजीनियर से, जो इंजीनियरिंग से जो बना हुआ मटेरियल होता है, कोई क्रॉप होता है या कोई वेराइटी होती है, मस्टर्ड भी आया है आपने सुना होगा, ये सब, इन सबको अप्रूवल चाहिए होता है, इन सबको एक सील ठप्पा चाहिए होता है, एक यस चाहिए होता है. तो यस कौन बोलता है? ये कमिटी होती है जियाक. कमिटी होती है जियाक. ठीक है, जियाक क्या है? जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमिटी, अप्रेजल कमिटी, आई एम सॉरी. और ये किसके तहत आती है? ये आती है मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज. ठीक है, ये साइंस के तहत नहीं आती, डीएसटी के तहत नहीं आती. सो बीटी कॉटन, जब भी हम नॉर्मल कॉटन को हमें क्या बनाना होता है? हार्ड बनाना होता है, रेजिस्टेंस बनाना होता है, कि इस पर कोई पेस्ट इस पर असर ना करे. जैसे एक बहुत फेमस पेस्ट है बोलवॉर्म पेस्ट, तो हम कॉटन की वैरायटी को हम स्ट्रांग बना रहे हैं. जैसे हम आज आपको स्ट्रांग बना रहे हैं कि कल को अगर आप जाएं एनटीए का पेपर देने तो आप स्ट्रांग बन के जाएं, क्वेश्चंस आसानी से कर पाएं. सो बीटी कॉटन, बीटी मतलब बेसालिस थोरैंजिनिस. थोरैंजिनिस एक फुल फॉर्म है, आपको फुल फॉर्म याद करने की जरूरत नहीं है, बट बेसिकली हम इसमें जीन्स चेंज कर देते हैं. वी बेसिकली चेंज द जीन्स. आपको पता है जीन्स क्या होते हैं? डीएनए, आरएनए, जो एक किसी का यूजुअल जेनेटिक मेकअप बताते हैं. वी चेंज द जीन एंड वी कॉल इट बीटी कॉटन. और इसको अप्रूव कौन करता है? जीएक, जेनेटिक इंजीनियर अप्रेजल कमिटी. और ये किसके तहत आती है? मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज. ठीक है गाइस, क्लियर है? सो आई होप यू एंजॉयड द सेशन ऑफ द करंट अफेयर्स ऑन एनवायरनमेंट. दिस वाज लिटिल ऑन द टफर साइड, आई नो, बट दिस इज ऑल रेलेवेंट. आपको पता होना चाहिए. ऐसे ही क्वेश्चंस मैंने इन्वॉल्व किए थे जो दे आर लिस्टेड अंडर योर यूनिट 9 पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट, राइट? सो प्लीज डू राइट योर स्कोर. ऑल्सो डू लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन हाउ डिड यू लाइक द क्वेश्चन, द लेवल ऑफ क्वेश्चन एंड द एफर्ट्स पुट इन टू इट. ऑल्सो प्लीज अपना स्कोर जाके लिखिएगा, कितने हैं, कम भी हैं तो भी लिखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है. ठीक है. थैंक यू सो मच फॉर अटेंडिंग द सेशन, एंड ऑफकोर्स स्टे सेफ, स्टे हेल्दी एंड टेक केयर ऑफ योर सेल्फ. अच्छा अच्छा खाएगा, अच्छा अच्छा सोचेगा, स्टे एट योर होम. ठीक है, थैंक यू सो मच. वील मीट सून अगेन नेक्स्ट वीक विद द न्यू टॉपिक, न्यू थिंग्स, न्यू क्वेश्चंस. बाय बाय, हैव अ ग्रेट डे.